देखिए बच्चों, बड़ी ई की मात्रा में ई की आवाज आती है, छोटी ई की मात्रा में भी ई की आवाज आई थी। किसी भी स्वर की मात्रा लगती है तो उस स्वर की आवाज आती है, बिल्कुल सिंपल तरीका है। अब ई की मात्रा लग रही है ई की, तो इसमें ई की आवाज आ जाएगी की, प के लगेगी पी, ल के लगेगी ली, न के लगेगी च के लगेगी। यानी कि जिस चीज की मात्रा, बस आपको समझना है कि बड़ी ई की मात्रा इस तरीके से लगाई जाती है। बस ये समझना है कि ये ई की मात्रा है। ई की मात्रा में ई की आवाज आती है, जैसे आ की मात्रा में आ की आवाज आई थी, वैसे ही ई की मात्रा में ई की आवाज आती है। कुछ नहीं करना, बस आपको तो क लिखा की, प लिखा पी, ल लिखा ली, न लिखा नी, च लिखा ची। जो भी शब्द लिखोगे उसके यो मात्रा लग जाएगी तो उसमें ई की आवाज आएगी। बड़ी मात्रा, बड़ी की मात्रा लंबी बोली जाती है, छोटी की मात्रा जल्दी बोली जाती है। जैसे पिन, लिख, ये तो हो गई छोटी ई की। और मीरा, जीरा, पीना, जिसमें लंबी आवाज आए वो बड़ी ई की मात्रा। आया बच्चों समझ में? यस। ओके।